हाँ साइड में रखना। ब्रेकफास्ट अभी कितने देर का लगता है? 10:30 नहीं खाना है। नहीं ठीक है, हो गया 1 घंटा। छोड़िए। थोड़ा सा धीरा। दोनों हाथों को रखेंगे। ना स्पीड में दर्द हो रहा है, खाना भी खाएंगे। बस थोड़ा सा गहरी सांस भरो, छोड़ो। उठाओ, गहरी सांस, छोड़ो। 10-15 मिनट, 10-15 मिनट। गहरी सांस भरो। हाँ, दोनों पैर फोल्ड करो और देखो, देखो। ये भी छुट्टी कर रखा है। गहरी सांस लो, छोड़ो। एक सेकंड ब्रेथ और नींद ले लो। इधर टर्न होना वापस। इधर छोड़ो। पैर सीधा कर लो। कोई बात नहीं, जिसका नहीं क्या है? किसका है? अभी देखा। रुको रुको राइट 14 नंबर रुको लेफ्ट 15 नंबर रुको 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 ठीक है चलो चलो चलो
चलो बाहर घूम जाओ, डी का क्या हाल है? पीछे उठे, ठीक पीछे है, कंट्रोल में, ठीक है? एक्सरसाइज कर रहे हो जब नहीं हम हो रहा? चाहे तभी दोनों पैर बढ़ गए, ठीक है? राइट पैर 17 नंबर, रुक जाओ, लूज 16 फुल बॉडी। रुक जाओ, देखो ऑटोमेटिक बढ़ रहा है ना, उसे रोकना है। 15 नंबर, अल्टरनेटिव 14, दोनों हाथ साइड में 13, गर्दन अब रुको रुको रुको, आप ज्यादा आ गए, ये अब ज्यादा नंबर पे आ गए है ना? पैर पीछे रखो ना, 13 पे, हाँ 12, ढीला, अंदर लूज, 11, 10, 9, फिर उसको दीजिए 9, रुको, 8, रुको, रुको, 6, रुको, 5, रुके रहो, 4, वापस 3, 2, 1, घर से बाहर, बाहर बाहर बाहर, लाइन से बाहर करो। राइट, पीछे से बैठो, रिलैक्स। ढीला रहो। साइड से लेटो, बस है। यहाँ पे कुछ और होता है। ये वाला एरिया ना, हाँ, ये नहीं पूरा पूरा बैक वाला, ये ये इस तरफ ऐसे खिंचाव हो रहा है, होता है Right. कभी जैसे ज़्यादा देर बैठ लिए हो कुछ। पैर बंद थोड़ा सा, आप खड़े हो, नीचे अब नहीं होता, अपने घर यहाँ पे तो होता था। वो मैं बता रही हूँ ना, जब मैं ट्रैवलिंग करती हूँ नहीं नहीं, ये तो टेलीफोन का था, नहीं यहाँ पे तो नहीं होता। जो ये वाला था जिसमें कि लंबा स्ट्रेटनिंग आ रही थी, हाँ इस जगह होता है, इस जगह होती है, हाँ खिंचाव। ऊपर थोड़ा सा के साइड, अपर बैक, हम्म। ठीक है। पीछे जाओ, अपने घर में, हाँ चेहरा दूसरी तरफ करना है, टच नहीं करना, बॉडी बिल्कुल लूज, बिल्कुल लूज, ढीला छोड़ो, थोड़ा सा आगे आओ, थोड़ा सा, लेफ्ट पैर ये पैर सीधा करेंगे, जाओ पीछे, तो हाथ लॉक करो, ढीला, लेफ्ट पैर 3 नंबर, चेहरा दूसरी तरफ, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ना है बॉडी को, गहरी सांस लो, ये एरिया है पेन का, ढीला छोड़ो, राइट पैर 2 नंबर, बॉडी पीछे हो रहा है, बॉडी राइट करो, पैर सीधा करना, अब एक बार बैठना, नहीं ये तो बस इधर, हाँ चलो, सारी मूवमेंट्स चेक करो, आप राइट करो तो ये जा रहा है, देखो ऐसे करो, ठीक है, पीछे नहीं हो रहा है, कहाँ पे, राइट 3 नंबर, ये हल्का सा राइट राइट पैर 3 नंबर, ठीक है, और एकदम से ऐसे तो हाँ रिलैक्स हो जाओ, पीछे जाओ, ये वाला भाग आप पीछे ले लो, ठीक है, जब हमने पैर आगे किया तो हल्का सा यहाँ पे जैसे निडल्स का पेन है ना, वो हाँ, चीज़ पीछे इस जाओ, जगह बस। ये ये ठीक है, लेफ्ट पैर 2 नंबर, नेक को डाउन करेंगे,
लेफ्ट में देखो सही है, एक, लेफ्ट में पूरा छोड़ो। बना देते हो, आगे की तरफ। वापस आओ, चलो पीछे। फिर से 2 अब राइट पैर दोनों 3 तरफ। 4 हाँ देखो, ठीक है। 5 हाँ देखो पीछे जा रहे हो, 6 साइड जा रहे हो, राइट साइड। 7 पैरों पैरों पे आगे आओ, 8 जाओ पीछे। 9 10। राइट साइड 3 नंबर। ये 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 एक पॉइंट है। मतलब यही वही जहाँ पर मेडल्स वगैरह भी, हाँ ये चीज़ राइट को बहुत ज़्यादा। इसीलिए नहीं हो रहा ऊपर एग्जैक्ट यही पॉइंट है। स्वेलिंग है क्या यहाँ पे? मुझे सब फील हो रहा है स्वेलिंग है यहाँ पे। नहीं सर नहीं है, मसल टाइटनेस है थोड़ी सी, पूरी फ्री तो नहीं हुई है ना। चलो पीछे जाओ। एक मिनट यहाँ से मेरे सांस लो। लेफ्ट साइड 4 नंबर। आप अंदर आ जाओ। ये ना छूने पे ही हो रहा है। हाँ जब जैसे आप छूते हो ना, हाँ ये चीज़। कल भी पेन यही था। जाओ पीछे, वहाँ पे खड़े हो गए। खड़े हो गए। चलो हाथ रखो। आगे बढ़ जाओ, सभी को आगे। सीधे बैठो, एक बार इधर फेस करके बैठो, दोनों हाथ लाके पीछे, थोड़ा आगे हो जाओ। बस। हैंड ब्लॉक रखो, स्ट्रेच करना। ढीला छोड़ो, पैर नीचे रखो, लूज। अभी एक बार फिर से देखना उसी पॉइंट पे है। हाँ ये तो मैम ऐसे दुखन सी हो रही है मेरे को ना, वो जैसे नेडलिंग भी थोड़ी बहुत होगी फिर फिर। भी हो सकता है इस जगह ना, यहाँ दुखन है ना? हाँ दुखन सी हो ठीक रही है। है, जैसे छू रही हूँ ना तो। पेन वो वाला तो नहीं है ना? और ये ऐसे कुछ मेरे को ऐसा फील हो रहा है जैसे यहाँ पे कुछ गोल गोल लड्डू सा हो गया है। ये तो कब का है? हम्म? कब का है? अच्छा अरे गोल गोल लड्डू लड्डू कपिंग का है। लड्डू सी भी हो रही है। हाँ, ये कप लगाई थी ना, ये भी गोल गोल ही है। यहाँ भी टच करोगे, हाँ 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 मैं वही कह रही हूँ, हाँ लड्डू लड्डू सी भी वो है। कप की है। ये वाली ना, ये जो कह रही हूँ हाँ वो कप को लगी थी ना वहाँ पे। वो तभी वो उभरी हुई हाँ लगी। मसल वहाँ से उठी हुई रहती है थोड़ी सी। ये छोड़ना है, मेरा हाथ खींच के लाना। कोई पेन? नहीं वैसे नहीं, मैं कह रही हूँ ना मेरे को वहाँ पे ऐसे जैसे कुछ चुभाया उसका पेन। ठीक है। और नेक की सारी मूवमेंट करो। गोले से बाहर हो गया, अब गोला देखिए, चलो। मैम ये वाली जो एक्सरसाइज रहती है आप ये बताइए ना, तो ये कितनी करनी चाहिए? 10 बोथ साइड 10 करना है, 10 रैप करना है। और अब लेफ्ट आज हैंड कर सकते हैं हम? हाँ एक्सरसाइज शुरू कर सकते हैं। पहले नेक वाली कर लो। ये वाली ना? नेक आइसोमेट्रिक, ये वाली तो मैंडेटरी है एक्सरसाइज। ठीक है।